तो हेलो दोस्तों, नमस्कार। मेरा नाम है कुंदन। मैं हूँ बड़ा छोटा सा मिमिक्री आर्टिस्ट। कौन हूँ मैं? मिमिक्री आर्टिस्ट। प्यारे साथियों, देखा हमारा डॉक्टर झटका मोटू से क्या कह रहे हैं। ओए मोटू, मेरे भाई मेरे यार, ओए अब से काफी साल पहले मैंने तुम्हें फार्मर बनने की एडवाइस दी थी यार। ओए क्या हुआ एवरी डूड? अरे बड़े भैया, मैं बहुत अच्छा फार्मर किसान बन गया हूँ। जय हो बड़े भैया की। देखो मैंने गेहूं उगाए हैं। अरे बड़े भैया, मैं गेहूं उगाऊंगा, फुरफुरी नगर के लोगों को दूंगा। जय हो बड़े भैया के। ओ यार मोटू, तुम कितने अच्छे हो। मैं चलता हूँ यार घसीटा राम जी के पास यार।